अस्सलामुअलैकुम। हाँ जी बेलियो, की हाल है? ठीक हो? सेहत भी ठीक है। अज जी तारीख है यकम सितंबर ते 2025। इधर है जेलम चक निज़ाम तो अपडेट है जी। शाम टाइम कल 2 बजे वीडियो पाई है जी। वो पानी का अंदर सही डाउन हो रहा है, कम हो रहा है। हम चेक करो, कल नालों काफ़ी सारा पानी डाउन हो गया। अल्लाह पाक रहम करे जी। कोई मसला परेशानी नहीं रही। जेड़ा को खतरा ही थोड़ा बड़ा वो भी कोई नहीं इस टाइम पे नज़र आ रहा। चेक करो खां जी। इंशाल्लाह अल्लाह पाक पीछे भी मेहरबानी कर सी। ते सब संगियां दा बहुत शुक्रिया जेड़े वीडियो लाइक ते शेयर करते हो। ते चेक करो खां, चेक करो ना। कल पानी जेड़ा है वो अही ते तोड़ गए इस किनारे ताईं आई है इस जगह ताईं। हुन काफ़ी हद तक पीछे चला गया पानी। सब दोस्तों का बहुत बहुत शुक्रिया जनाब। ते ताज़ा अपडेट वास्ते साढ़े अकाउंट को फॉलो करो। बाकी लव यू हो गया सब दोस्तों, शुक्रिया।